बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। कुरैशी टीवी के प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह पाक आप तमाम दोस्तों की जायज़ हाजात को पूरा फरमाएँ, आमीन। आवाज़ और तस्वीर की दुनिया के अज़ीज़ दोस्तों, आज आप दोस्तों के सामने हज़रत मूसा a.s. के ज़माने का एक वाक़या बयान करने जा रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप दोस्तों को ज़रूर पसंद आएगी। वीडियो पसंद आ जाए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। प्यारे दोस्तों, हज़रत मूसा a.s. के ज़माना में अरसे दराज तक बारिश न हुई, खेती बाड़ी सूख चुकी थी, हर शे कहत की लिपेट में थी। लोग हज़रत मूसा a.s. की खिदमत में हाजिर होकर इल्तिमास करने लगे कि आप नमाज इस्तिस्का पढ़ें ताकि बारिश बरसे। हज़रत मूसा a.s. तकरीबन 70,000 अफराद के हमरा सहरा की तरफ नमाज इस्तिस्का पढ़ने निकले। उन्होंने जितनी भी दुआएं की, बारिश न बरसी। हज़रत मूसा a.s. ने अर्ज़ किया, परवरदिगार, हम 70,000 ने जितनी भी दुआएं की, बारिश नहीं हुई, इसकी वजह क्या है? और क्या मेरा मुकाम व मर्तबा तेरी बारगाह में कम हो गया है? अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा a.s. से खिताब किया, ए मूसा, आप लोगों के दरमियान में एक ऐसा शख्स मौजूद है जो 40 साल से मेरी नाफरमानी कर रहा है। इससे कहो कि लोगों के दरमियान से निकल जाए ताकि तुम्हारी दुआ मुस्तजाब हो। हज़रत मूसा a.s. ने कहा, ए परवरदिगार, मेरी आवाज़ बहुत कम है, 70,000 अफराद तक नहीं पहुंच सकती। खुदावंद तआला ने फरमाया, तुम सिर्फ ऐलान करो, उसे हर कान तक पहुंचाना मेरा काम है। जनाब मूसा a.s. ने ऐलान किया, तमाम लोगों ने सुना। उस गुनहगार शख्स ने देखा कि इनमें से कोई भी नहीं निकला। वो समझ गया कि वो शख्स मैं ही हूँ। उसने अपने आप से कहा, अगर मैं उठकर बाहर जाऊंगा तो जलीलो रुसवा हो जाऊंगा, और अगर नहीं जाता तो बारिश नहीं बरसेगी। चुनांचे उस शख्स ने उसी वक्त सच्चे दिल से तौबा की तो उसके फ़ौरन बाद रहमत खुदा बरसना शुरू हो गई। हज़रत मूसा a.s. ने अर्ज़ किया, खुदाया, इस मजमे में से कोई शख्स भी नहीं निकला, लेकिन बारिश बरसना शुरू हो गई है। खुदावंद तआला ने फरमाया, तर्जुमा, मैंने तुम लोगों को ऐसी शख्स की वजह से सैराब किया जिसकी वजह से बारिश नहीं बरसा रहा था, यानी उसकी तौबा बारिश बरसने का मुअज्जब बनी है। हज़रत मूसा a.s. ने अर्ज़ किया, खुदाया, मुझे इसके बारे में बता ताकि इसकी ज़ियारत करूं। खुदावंद आलम ने फरमाया, मैंने तो इसे उस वक्त रुसवा व ज़लील नहीं किया था जब वो गुनाह पर गुनाह कर रहा था, और अब जब उसने तौबा कर ली है, उसे कैसे रुसवा कर सकता हूँ? मैं तो चुगलखोर का दुश्मन हूँ, हरगिज़ चुगलखोरी नहीं करूँगा। मैं तो ऐब का छुपाने वाला हूँ, हरगिज़ किसी का ऐब फाश नहीं करूँगा, और ना ही किसी को तहकीर करूँगा। प्यारे दोस्तों, हमारा रब बहुत मेहरबान है जो किसी के एक बार सच्चे दिल से तौबा करने पर उसके सारी ज़िंदगी के गुनाह माफ़ कर देता है। आइए मिलकर अपने रब से अपने गुनाहों की तौबा मांगें। मैं उम्मीद करता हूं कि वीडियो आप दोस्तों को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आ जाए तो सवाब की नीयत से अपने दोस्तों तक ज़रूर पहुंचाएं, और मज़ीद ऐसी ही मालूमाती वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, और साथ में घंटी के बटन को दबा दीजिएगा ताकि मुस्तकबिल में आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मौसूल होती रहे। इन्हीं अल्फाज के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। सांसों ने अगर वफ़ा की तो अगली बार एक और नई इस्लामी वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर रहूँगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।